आज मेरे घर पर गेस्ट आया है, उसके लिए मैंने टी बनाई है फेवरेट। लूसी, लूसी इट्स फॉर यू, एंजॉय। थैंक यू बोल रहा है, वेलकम, एंजॉय टी। बताओ कैसी बनी है। ये सबसे पहले खाते हैं मलाई। यमी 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 यमी, टेस्टी। लूसी, टी इज टेस्टी। Fantastic. That is fantastic. Yummy, yummy मलाई। अदरक वाली चाय। लूसी को बहुत मजा आए, बहुत मजे, बहुत मजे ले लेकर चाय पी रहे। लूसी, बिस्किट भी चाहिए? बिस्किट भी दे दूं? बिस्किट का क्या काम है, चाय इतनी शानदार है ना, है ना, है ना।